अगर पाकिस्तान इंडिया पर न्यूक्लियर अटैक करने की ठान ले और राजस्थान की कैपिटल जयपुर को टारगेट बना ले और मिसाइल लॉन्च कर दे और पाकिस्तान की ये मिसाइल इंडिया की मिसाइल बॉर्डर पे ही ब्लास्ट कर दे तो एग्जैक्टली क्या होगा? रजत सिंह को फॉलो करके 3D में समझो। क्या न्यूक्लियर बॉम्ब फट जाएगा और इंडिया पाकिस्तान के बॉर्डर पे बड़े लेवल पर तबाही हो जाएगी, या फिर चूंकि इतनी ऊंचाई पर ही न्यूक्लियर बॉम्ब फोड़ दिया है और नीचे उपस्थित लोगों को कोई नुकसान नहीं होगा? देखो, सबसे पहले ये समझो कि पाकिस्तान की ये मिसाइल जयपुर बॉर्डर पर आ रही है और इसमें न्यूक्लियर वॉरहेड तो आगे रखा होता है। बची हुई मिसाइल का ये जो हिस्सा है वो तो सिर्फ एक कैरियर है जो न्यूक्लियर बॉम्ब को जयपुर की तरफ ले जा रहा था। अब समझने वाली बात ये है कि ये वॉरहेड जो मिसाइल में मौजूद है ये दिवाली की सूतली बॉम्ब की तरह नहीं होता कि इसके आसपास कोई धमाका हो और न्यूक्लियर बॉम्ब फट जाए। अगर न्यूक्लियर बॉम्ब को फोड़ना है तो प्रॉपर एक चैन रिएक्शन को एग्जीक्यूट करना होगा ताकि इसके अंदर यूरेनियम और प्लूटोनियम का फ्यूजन या फिजन हो, लार्ज अमाउंट में एनर्जी जनरेट हो। तो 100 बात की एक बात ये हुई कि पाकिस्तान की मिसाइल को हमारी मिसाइल ने बॉर्डर पे ही ठोक दिया, तो पाकिस्तान की मिसाइल के आगे जो न्यूक्लियर वॉरहेड रखा हुआ था वो एक हैवी मेटल की तरह जमीन पर गिर जाएगा। वो अंदर से एक्सप्लोड नहीं करेगा। अगर उसके अंदर का रेडियो एक्टिव मटेरियल लीक हो गया तो रेडिएशन फॉल आउट जरूर हो सकता है जो लोगों के लिए हानिकारक हो सकता है।